मेरे बच्चे, वह महिला तुम्हारी सबसे बड़ी शत्रु है। तुम्हें खुश देखकर उसके जीवन में अशांति फैल गई है। वह रात रात भर जागती है। तुम्हारी सफलता की कल्पना करके उसके होश उड़ गए हैं। वह अपने परिवार की तुलना तुमसे कर रही है। बहुत समय से वह तुम्हारे पीछे पड़ी हुई है। वह देख रही है तुम निरंतर तरक्की की ओर बढ़ रहे हो और उसका परिवार विनाश की ओर। उसके मन में तुम्हारे लिए बहुत नफरत है, परंतु फिर भी वह तुमसे मीठी बातें करती है। तुम्हारे परिवार से अच्छे संबंध बनाने का प्रयास करती है। कई बार तुम और तुम्हारा परिवार उसकी चाल में फंस भी जाते हो, परंतु मेरे बच्चे, तुम्हें बहुत सतर्क रहना होगा। न केवल उस महिला से, बाकी अन्य लोगों से भी, क्योंकि उसकी दृष्टि तुम्हारे ऊपर है। लोग तुम्हें और तुम्हारे परिजनों को रोते गिड़गिड़ाते देखना चाहते हैं। उस समय से तुम्हारे परिवार में पैसों की तंगी चल रही है। बहुत सारी समस्याओं का सामना तुम्हें करना पड़ रहा है, किंतु फिर भी तुम मुस्कुराकर हर मुश्किल का सामना कर रहे हो। तुम किसी के सामने कभी मदद के लिए हाथ नहीं फैलाते, चाहे कैसी भी परेशानी हो। तुम अपने आत्मसम्मान के विरुद्ध कोई समझौता नहीं करते। लोग तुम्हारे इस बेबाक अंदाज को तुम्हारा अहंकार समझते हैं। सबको यही लगता है कि तुम्हें अपनी बुद्धि, अपनी चतुराई पर घमंड है। इसलिए कुछ लोग तुम्हारा घमंड तोड़ने के नए नए षड्यंत्र करते हैं, परंतु फिर भी उनकी योजना असफल होती है। तुम्हारे चेहरे की चमक उन्हें जलाकर राख कर देती है। मेरे बच्चे, कुछ लोग हैं जो तुमसे बराबरी करना चाहते हैं। वो तुम्हारी तरह हंसना, बोलना, बात करना चाहते हैं, परंतु उन्हें भली भांति पता है कि वह चाहे लाख प्रयास करें, तुम्हारी तरह नहीं बन सकते। इसलिए उनके मन की बेचैनी बढ़ रही है। वह जबरदस्ती खुद को तुमसे श्रेष्ठ साबित करने की कोशिश करते हैं। जब भी वह लोग तुम्हारे पास से गुजरते हैं, तो उनके चेहरे पर एक व्यंग भरी मुस्कान रहती है। वो तुम्हें यह बताना चाहते हैं कि वह तुमसे अधिक चतुर और ज्ञानी है। रुपया, पैसा, हर प्रकार से वह तुमसे आगे है, परंतु फिर भी वह संतुष्ट नहीं है। तुम्हारी एक निश्चल मुस्कान उन्हें उनके खोखला होने का आभास करा देती है। मेरे बच्चे, तुम्हें अपमानित करने के लिए उनसे जो हो सकता है वह कर रहे हैं। छल से, बल से, बुद्धि से, हर तरह से वह तुम्हें पीछे ढकेलने की कोशिश कर रहे हैं, परंतु हर बार मुंह के बल गिर रहे हैं। किंतु अब उन्हें एहसास हो चुका है कि वह चाहे कितना भी चाले चले,
उनकी किसी भी युक्ति में तुम उलझने वाले नहीं हो, इसलिए वह शांत हो गए हैं। ऐसा नहीं है कि अब उनके मन में तुम्हारे लिए ईर्ष्या नहीं है। अब भी वह तुम्हें रोता हुआ देखना चाहते हैं, परंतु वह समझ गए हैं कि तुम्हें रोकना या तुम्हारी बराबरी करना उनके लिए असंभव है। इसलिए वह अब हाथ पर हाथ धरे बैठे तुम्हारी बर्बादी का इंतजार कर रहे हैं। वह प्रतीक्षा कर रहे हैं कि कब तुम्हारे परिवार में कोई बुरी घटना हो और उन्हें आनंद मिले, खुशी मिले। परंतु उनका यह सपना कभी पूरा नहीं होगा, क्योंकि तुम्हारी माता तुम्हें कभी विनाश के पथ पर अग्रसर नहीं होने देगी। मेरे बच्चे, तुम भली भांति जानते हो कि लोग केवल बातें सहज जैसी करते हैं। उनके मन में तुम्हारे प्रति बहुत कड़वाहट है, इसलिए तुम अपने शत्रुओं से बहुत सावधान रहते हो। परंतु तुम्हें उनसे सावधानी बरतने की आवश्यकता नहीं है जो सामने से तुम पर प्रहार करते हैं, क्योंकि उनका जवाब देने में तुम सक्षम हो। तुम्हें उनसे सावधान रहना है जो तुम्हारी खास बनते हैं, परंतु अंदर से वह तुम्हारे खून के प्यासे हैं। मेरे बच्चे, मेरा संकेत उस महिला की ओर है जिसकी आंखों के सामने हर पल तुम और तुम्हारा परिवार रहता है। तुम्हारे घर की खुशियां उसके कलेजे के कई टुकड़े कर रहे हैं। वह जब तुम्हें तुम्हारे परिवार के साथ हंसता खेलता देखती है तो भीतर ही भीतर किलसती है। उसने सोच लिया है कि जब तक वह तुम्हारे परिवार को रुला नहीं लेगी, सुकून से नहीं बैठेगी। मेरे बच्चे, वो गुप्त रूप से तुम्हें क्षति पहुंचाना चाहती है। रात के समय तुम्हारे घर के आसपास घूमती है। वह तांत्रिक क्रियाएं कर रही है। उसे विश्वास है कि उसकी नीच हरकतों की वजह से वह तुम्हें बर्बाद कर देगी, तुम्हारे परिवार की एकता को तोड़ देगी, तुम्हारे मन में नफरत भर देगी। परंतु वह मूर्ख महिला स्वयं अपने ही षड्यंत्र में उलझ रही है। जो क्रियाएं वह तुम्हारे ऊपर कर रही है, वह लौटकर उसके ही परिवार पर अपना प्रभाव डाल रही हैं। बहुत जल्द उसके परिवार की खुशियों का नाश होगा। तुम चिंता मत करो, वह अपने किसी भी षड्यंत्र में कभी सफल नहीं होगी। मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। तुम केवल सावधान रहो। जिस भी व्यक्ति पर तुम्हें संदेह हो, उससे दूर रहो। खुश रहो। तुम्हारा दिन मंगलमय हो। सच्चे मन से कहो, जय मां काली।